पोनेर में बादल फटने की कयामत ने किसी माँ की गोद उजाड़ दी, किसी मासूम बच्चे का साया छीन लिया, किसी घर के चिराग हमेशा के लिए बुझा दिए। लेकिन ये दुख इतने बड़े हैं कि अकेले संभालना मुमकिन नहीं। उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट जख्मी दिलों पर मरहम रख रहा है और भूख से निढाल खानदानों को सहारा दे रहा है। आइए आप भी आगे बढ़ें और उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट के साथ मिलकर बिखरती जिंदगियों के लिए उम्मीद बनें।